अपन एक गेम खेलेंगे, ठीक है? हाँ। पक्षी एवं जानवरों की पहचान एवं गतिविधि। जानवरों या पक्षी के बारे में जानेंगे, ठीक है? हाँ। अपन उसके बारे में एक्टिविटीज करेंगे, ठीक है? सब बच्चे रेडी? हाँ। ताली बजाओ, हाथ कड़ी डाल दो, ठीक है? मैं पहले पक्षियों का नाम लूंगी, तो पक्षी का नाम लूंगी तोता, कबूतर, उल्लू, ठीक है? और जानवरों का नाम लूंगी भालू, ऊंट और शेर, ठीक है? बोलो एक बार। भालू, शेर, ऊंट। वो किसके नाम है? जानवरों के नाम। और पक्षी के? तोता, कबूतर, उल्लू। ठीक है, स्टार्ट करते हैं? हाँ। भालू, तोता, ऊंट, कबूतर, भालू, भालू, कल्पेश आउट, ऊंट आउट, बिना आउट, संधिका बैठ जाओ वापिस, आ जाए, बैठ जाए। कबूतर खड़े होना है, कबूतर यूं तो खड़े होना है, ठीक है? तोता तो खड़े होना है, उल्लू तो खड़ा होना है, ठीक है? भालू, भालू, ऊंट, कबीला ऊंट, कबूतर, कबूतर, उल्लू, शेर, शेर, तोतो, तोतो, तोतो नहीं तोता बोलते हैं, ठीक है? तोता, कबूतर, भालू, भालू, उल्लू, शेर, शेर, उल्लू, तोता, तोता, शेर, शेर, कबूतर, कबूतर, शेर, कबूतर, उल्लू, तोता, खरगोश, भालू, शेर, तोता, कबूतर, उल्लू, शेर, शेर, कबूतर, तोता, तोता, शेर, शेर, कबूतर, शेर, कबूतर, भालू, उल्लू, उल्लू, कबूतर, तोता, कबूतर, शेर, शेर, भालू, आउट कुत्ती, 2
बोला।